हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है कि कई जीव ऐसे हैं जिनकी आवाज़ इंसानों के कान का पर्दा फाड़ सकती है। अगर नहीं जानते हैं तो हमारी वीडियो को पूरा देखें। तो दोस्तों शुरू करते हैं। इंसान 50 डेसिबल तक की आवाज़ झेल सकते हैं। यदि ध्वनि 70 डेसिबल से ज़्यादा हो गई तो लोगों के लिए बेहद खतरनाक होता है। इसमें सबसे ज़्यादा वैल्यू एल की है, 230 डेसिबल तक की आवाज़ निकाल सकती है। नंबर 2 पर आती है टाइगर पिस्टल स्ट्रिप, जिसकी 200 डेसिबल तक आवाज़ निकाल सकता है। नंबर 3 पर आता है बुलडॉग बैट, जो 140 डेसिबल तक आवाज़ निकाल सकता है। नंबर 4 पर आता है ग्रीन ग्रोसर, जो कि 135 डेसिबल तक तेज़ हो सकती है आवाज़। नंबर 5 पर आता है काकोपो, जो वो एक उल्लू की प्रजाति है जो न्यूजीलैंड में पाई जाती है। इसकी आवाज़ 132 डेसिबल तक हो सकती है। नंबर 6 पर आता है हाउलर मंकी की आवाज़ 128 डेसिबल तक हो सक जाती है। तो और नंबर 9 पर आता है हाथी की 117 डेसिबल तक आवाज़